बच्चों, एक चिड़िया थी, उसका नाम चिंचू था। एक दिन की बात है कि वो एक गाय के पास बैठी थी और दाने चुग चुग कर खा रही थी। अचानक गाय ने गोबर कर दिया और चिड़िया उसमें फंस गई और वो उड़ ना सकी। दूसरी तरफ से एक कुत्ता आया। चिड़िया ने उससे कहा, भाई कुत्ते, मुझे निकाल। कुत्ते ने कहा, मैं तुझे निकालूंगा तो खा लूंगा। हाँ, खा लेना। कुत्ते ने चिड़िया को गोबर से निकाला। पहले मुझे दो तो लो। कुत्ता चिड़िया को दरिया पर ले गया और वो उसे धो कर खाने लगा। चिड़िया बोली, पहले मुझे सुखा तो लो, फिर खा लेना। कुत्ते ने चिड़िया को धूप में रख दिया। जैसे ही चिड़िया के पर सूखे, चिड़िया फुर से उड़ गई। इस तरह चिड़िया ने चालाकी के साथ अपने आप को बचा लिया। प्यारे बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसी आने वाली स्टोरीज आपको मिलती रहें।